हेलो दोस्तों, जीटेक टेक्निकल एंड एजुकेशन चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, ये एक लैपटॉप है, 2010 का मॉडल है। इसमें हमें एसएसडी का लगाना है। पैसे पहले बैटरी रिमूव करा देंगे हम, और स्क्रू ड्राइवर की हमें ज़रूरत पड़ेगी। लैपटॉप जो ये है लीनोवो का है। इसमें हमें 256 GB की एसएसडी हम लगाएंगे। दोस्तों, पुराने लैपटॉप में एचडीडी पे रन करते हैं, इनको काफ़ी स्लो हो जाते हैं। आजकल की डेट में विंडो 11 या विंडो 10 यूज करना है तो काफ़ी दिक्कतें आती हैं। हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम लैपटॉप को पहले खोलेंगे और हम डीवीडी ड्राइव को यहाँ पे रिमूव करेंगे, क्योंकि कस्टमर ने कहा है कि एचडीडी हमारी रहने दीजिए, डीवीडी ड्राइव का यूज कम होता है, डीवीडी ड्राइव आप हटा दीजिए। तो हम डीवीडी ड्राइव को हटाकर ये एसएसडी लगाएंगे। ये एसएसडी जो है दोस्तों 256 GB की है। ये इसका डाटा पोर्ट है, और जो ये है इसका साटा का पावर पोर्ट है। ये दोस्तों डायरेक्ट नहीं लग सकती है, इसके लिए हम डीवीडी ड्राइव की जगह पर जब हम इसको लगाएंगे तो हमें एक केसिंग की ज़रूरत पड़ेगी। उस केसिंग की मदद से ये एसएसडी आसानी से लग जाएगी वहाँ पर। हम आइए सबसे पहले रिमूव करते हैं सारे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। आराम से दोस्तों रिमूव करिए, कोई जल्दबाजी नहीं है। अधिकतर सारा मटेरियल इसी पैलेट को हटाने के बाद जो ये आपको ये दिख रही है, इसी प्लेट के सारे पेंच रिमूव करने में मैक्सिमम सारा पोर्शन इसी से मैनेज हो जाता है। लैपटॉप का रिपेयरिंग के लिए या सर्विस करनी हो तो यहाँ से भी सर्विस भी हो जाती है लैपटॉप की 50% तक। सभी पेंच दोस्तों रिमूव होने के बाद ये फ्लैप ढक्कन आराम से ये हट जाएगा, और कोई भी जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। आराम से हटाइए आप। ये थोड़ा पुराना हो चुका है, इसलिए हमें थोड़ा सा इसमें थोड़ी सी दिक्कतें हो रही हैं, क्योंकि कहीं कहीं कस्टमर ने फेविक्विक भी लगा दिया है, लेकिन आसानी से रिमूव हो जाएगा, कोई जल्दबाजी नहीं। ये दोस्तों हट गया है। ये दोस्तों लगभग काफ़ी पोर्शन यहाँ पे दिख रहा है। यहीं पे सीपीयू हमें दिख जा रहा है, रैम दिख जा रही है। ये हमारी एचडीडी है जो कि 620 GB की है। ये हम पेंच हटा लेते हैं डीवीडी ड्राइव के पास से। यहाँ से पेंच हटाने के बाद हमारी डीवीडी ड्राइव आराम से स्लाइड होके निकल आएगी। इसको हम स्लाइड करके आराम से निकाल देंगे। ये दोस्तों डीवीडी ड्राइव है। दोस्तों एसएसडी जो है डायरेक्ट यहाँ पे नहीं लग सकती है, इसके लिए हमें एसएसडी की केसिंग यूज करनी होगी, जो कि डीवीडी ड्राइव के साइज़ की होती है, और उसमें आसानी से एसएसडी फिट हो जाएगी, और उस एसएसडी और केसिंग की मदद से आराम से यहाँ पे हम लगा सकते हैं। आइए दोस्तों आपको एसएसडी की केसिंग दिखा दें। ये एसएसडी है। एचडीडी हमें हटाना चाहे तो एचडीडी हटा के यहाँ पे हम डायरेक्ट एसएसडी का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे ऐसे लग जाएगी और आराम से यूज होगा, और जो हम डीवीडी ड्राइव नहीं हटाना चाहते हो तो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे 256 GB की एसएसडी है, इसलिए यहाँ पे हम एचडीडी भी लगाएंगे और एसएसडी भी लगाएंगे, लेकिन डीवीडी ड्राइव को हटा देंगे, क्योंकि आजकल इसका यूज भी नहीं होता है ज़्यादातर, बहुत सी पेन ड्राइव्स होती हैं। ये दोस्तों एसएसडी की केसिंग है। इसको मार्केट से भी आप परचेस कर सकते हैं या ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। इसके साथ आपको स्क्रू ड्राइवर और 4 स्क्रू मिलेंगे एसएसडी को कसने के लिए इस केसिंग में आसानी से इसको लगाइए, आराम से लगाइए, कोई जल्दबाजी नहीं है। और ये 4 पेंच यहाँ पे लग जाएंगे, 1 2 3 4। इन चारों पेंचों को आसानी से लगा दीजिए। हाँ दोस्तों, यहाँ पे पेंच लगाते वक्त हम यहाँ पे वाशर का भी यूज करेंगे, जिससे कि क्योंकि कुछ इनके जो होल्स दिख रहे हैं ये थोड़े बड़े लग रहे हैं और पेंच छोटे लग रहे हैं, जिससे कि उस पार ना निकल जाए। हम यहाँ पे वाशर का भी यूज करेंगे। एसएसडी को आराम से लगाइए और स्लाइड करके थोड़ा रखिए, और स्लाइड करके आराम से बिठा दीजिए, स्लाइड हो जाएगी। आगे की तरफ धकेल दीजिए और आसानी से एसएसडी बैठ जाएगी।
धीरे धीरे बैठाइए, आराम से बैठ जाएगी, पूरी तरह से एसएसडी बैठ जाएगी। ये देखिए पूरे से लूज रहता है, इसको आसानी से आपको ध्यान से पूरा करना है कि किसी प्रकार से टूटने ना पाए, क्योंकि जब इस तक आगे सामने से एक पेंच नहीं लगेगा, पत्ती लगेगी, तभी ये सही होगा। आपको एसएसडी आराम से बैठानी है। फिर दोस्तों कहेंगे जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से बिठाइए, आराम से बैठ जाती है। ये दोस्तों बैठ गई है। अब हम इन 4 वाशर का यूज करेंगे चारों पेंच को टाइट करते वक्त। चारों पेंच में इस वाशर को लगाएंगे, आराम से टाइट करिए दोस्तों। पेंच आराम से घूमते हैं, जहाँ पे रुकना घूमना बंद हो जाए पेंच, वहाँ पे आपका टाइट हो गए हैं पेंच। कोई जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होती है दोस्तों, आराम से हो जाता है। और इसके अगर जो आप एसएसडी चेंज कराने जाते हैं तो बाहर मार्केट में काफ़ी अच्छा खासा पैसा ले सकते हैं किसी भी कस्टमर से। हर मार्केट में हर एरिया में अलग अलग प्राइस होता है। मैं किसी प्राइस को क्लोज नहीं करना चाहूँगा कि यार किसी प्रकार का प्राइस मैं यहाँ पे बताऊँ, लेकिन अच्छा खासा पैसा लग जाता है लोगों को इस तरह के काम करवाने में मार्केट में। लेकिन दोस्तों आपके पास स्क्रू ड्राइवर वगैरह होना चाहिए, कुछ टूल की जानकारी भी होनी चाहिए कि कैसे हाँ ओपन करना है। और सबसे बड़ा मैकेनिक वही होता है जो कि टूल को आसानी से कोई बिना किसी जल्दबाजी के मत खोले, आराम से खोले, आराम से टाइट कर दे, कोई दिक्कत नहीं है। ये दोस्तों सारे पेंच लगभग टाइट हो चुके हैं, आखिरी पेंच बचा है लास्ट, ये भी टाइट हो जाएगा। अब दोस्तों हम इस पर टेप लगा देंगे, जिसकी वजह से इनके मेटल के वाशर हैं, इनकी वजह से किसी प्रकार का कोई हार्म ना होने पाए लैपटॉप को, इसके ऊपर टेप लगा देंगे, इनको हम कवर कर देंगे। ये बिजली वाला ही टेप है नॉर्मल, कोई स्पेशल टेप नहीं है, ये बिजली वाला ही टेप का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये वाइट कलर का टेप है खाली, ये है ब्लैक रेड किसी भी कलर का हो आप उसका यूज कर सकते हैं। चारों पेंच पे टेप लगाने के बाद अब एसएसडी की केसिंग लगभग तैयार है फिट करने के लिए। अब यहाँ पे जो ये पत्ती लगी थी उस पत्ती को हम यहाँ पे फिट करेंगे। आइए दिखाते हैं आपको, एक मिनट। ये देखिए जो ये पत्ती है इसको हम एसएसडी पे फिट करेंगे। यहाँ पे दोनों पेज ओपन करके यहाँ पे हम जो भी हमने एसएसडी की केसिंग लगाई है वहाँ पे इस पत्ती को हम लगाएंगे। आइए इस पत्ती को खोलते हैं, इसको हमें एसएसडी की केसिंग में लगाने, जो केसिंग लगाई है उस पर हम फिट कर देंगे, जिससे कि हम पेज के थ्रू जब टाइट कर देंगे लैपटॉप में तो स्लाइड हो गए डीवीडी ड्राइव जैसे ना निकलने पाए, उसी तरह एसएसडी की ये ड्राइव भी ना निकलने पाए। इसलिए इस पेज को लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ये पेज पत्ती हमने खोल लिया, अब हम इस पे लगा रहे हैं एसएसडी पर केसिंग में। आराम से लगाइए दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा दोस्तों दिक्कत कभी कभी हल्की होने लगती है, लेकिन ये आराम से टाइट कीजिए, ये टाइट हो गई, आराम से टाइट कर दीजिए अच्छे से। और ये प्लास्टिक मटेरियल होता है इसलिए इतने ज़्यादा टाइट भी करने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरा ये हमें एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ये लैपटॉप के डीवीडी ड्राइव से हमें फ्रंट पैनल का हटाना पड़ेगा और एसएसडी ड्राइव में हमें आगे लगाना, यहाँ पे हम इसमें लगा देंगे जिससे कि इस लैपटॉप का शो ख़राब ना हो। क्योंकि ऐसे जैसे रहता है कि एक विंडो किसी का दांत टूट गया उसी तरह से ही लगेगा, लेकिन अगर जो इसको हम लगा देते हैं तो काफ़ी अच्छा लुक रहेगा, पूरे नए जैसा लैपटॉप था वैसा ही लुक बना मेंटेन रहेगा। और डीवीडी ड्राइव की जगह पे एसएसडी लग जाएगी। ये चीज़ का दोस्तों ध्यान रखिएगा, एसएसडी तो सेम साइज़ की आती हैं, लेकिन एसएसडी की जो ये केसिंग है ये 2 साइज में आती है, एक लगभग 9 mm और एक 12.5 mm के आसपास में आती है। तो इसमें ये मोटी वाली केसिंग थी, 12.5 mm वाली केसिंग का लगभग हमने इसमें यूज किया है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा कि आपके लैपटॉप में जो कौन सी केसिंग यूज हो रही है, पतली केसिंग यूज हो रही है कि डीवीडी ड्राइव पे आपको डिपेंड करता है। पतली डीवीडी ड्राइव है तो पतली वाली केसिंग लीजिए, मोटी डीवीडी ड्राइव है तो मोटी वाली केसिंग लीजिए एसएसडी के लिए। यह हम इसमें सिलेक्ट करके लगा देंगे।
अब यहाँ पे ये पत्ती अभी देखिए, ये देखिए पत्ती निकल रही है, यहाँ पे हम पेज के थ्रू एक पेज लगा देंगे। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए पत्ती आ रही है, यहाँ पे अब हम इसको पेज के थ्रू लगा देंगे जिससे कि ये बाहर स्लाइड होके अपने आप ना निकलने पाए। ये मैंने फिट कर दिया, इस पर हम पेज लगा देंगे। दोस्तों ये लगभग एसएसडी अब हमारी लग चुकी है। अब इसके बाद हम पैनल को फिर से बंद कर देंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं। और डीवीडी ड्राइव की जगह पे हमारी एसएसडी लग चुकी है। अब इसके बाद बचेगा काम हमारा एसएसडी को ऑपरेट कराना। इसके लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एसएसडी पे हमें अगर सी ड्राइव डालनी है तो हमें उस पर विंडो इंस्टॉल करानी होगी, या आपके पास बैकअप है तो बैकअप रन कराना होगा सी ड्राइव बनाकर। दूसरी चीज़, जब हम बूट कराते हैं, जब हमारे पास दो ड्राइव लगी हुई हैं एचडीडी और एसएसडी, तो हमें ये दोस्तों इसका बायोस सेल है, ये एचडीडी है। एचडीडी सारे पेज एक बार देख लीजिए, कोई लूज हो गए हों क्योंकि इतने दिनों से यूज होता है, कोई पेज हो गए टाइट हो गए हों। हमें दोस्तों यहाँ ये कह रहा था कि आपको डीवीडी ड्राइव को बूट मेनू में जाके एचडीडी की जगह पे एसएसडी को सिलेक्ट करना होगा, प्रायोरिटी देनी होगी। फर्स्ट प्रायोरिटी कि हमें एचडीडी से बूट नहीं कराना है, एसएसडी से बूट कराना है। और एसएसडी तभी बूट कराइए जब आपकी विंडो एसएसडी पर इंस्टॉल हो गई हो। इससे क्या होगा दोस्तों, लैपटॉप आपका काफ़ी जल्दी फास्ट ही ओपन होगा और फास्ट रन होगा, और जिस तरह से पहले स्लो था उस तरह से पहले स्लो नहीं रहेगा। लगभग आपको 300-400% आपको फास्टर चलने लगेगा। विंडो जो कि आपकी जो 2 मिनट में ओपन होती थी, सेम विंडो वही आपकी यहाँ पे 15 से 20 सेकंड में ओपन हो जाएगी। दोस्तों सारे पेज हम फिर से लगा देते हैं वापस। अब लैपटॉप लगभग हमारा पूरी तरह से तैयार है पेज लगाने के बाद। सभी पेज दोस्तों लगभग लगा दिए हैं हमने। थोड़ा सा वीडियो को मैंने थोड़ा स्किप किया हुआ है जिससे कि सारे पेज टाइट हो जाए आसानी से, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट हो। अब दोस्तों बैटरी इसमें हम लगा देते हैं वापस, लॉक कर देते हैं बैटरी को। ये डीवीडी ड्राइव दोस्तों, इसको मैं दिखाने की कोशिश करूँगा कि जो कि डीवीडी ड्राइव पहले लगी हुई थी। ये देखिए दोस्तों डीवीडी ड्राइव लगी हुई थी और ये बहुत ही पुराना मॉडल है। ये दोस्तों हमें कस्टमर को वापस करनी होगी, इसलिए इसको अलग कर देते हैं। आइए देखते हैं लैपटॉप ओके हो गया है। इसमें हमने जो प्रोग्राम रन कराया है, हमने इसमें बैकअप को रन कराया है। बैकअप रन कैसे कराएंगे उसका भी वीडियो हमने पहले ही वीडियो में बता चुके हैं, और इस लैपटॉप में कैसे हम सी ड्राइव पे बैकअप करा रहे हैं उसको भी हम दिखाएंगे। लेकिन उसके लिए उस वीडियो को मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको हमारा अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और बैकअप कैसे किया जाएगा और प्योरिटी कैसे दी जाएगी उसके लिए भी मैंने वीडियो अभी बनाया हुआ है, उसको लेकर मैं दूसरे वीडियो में कर रहा हूँ तब। लेकिन और दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर जो दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो, इस तरह की वीडियो और भी आप चाहते हैं तो कमेंट दोस्तों ज़रूर करें। अगर जो किसी प्रकार की कोई कमी है या कुछ दिक्कत है तो आप बताइए, हम उसको दूर करने की पूरी कोशिश ज़रूर करेंगे। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए और पूरा देखने के लिए दोस्तों आप लोगों का धन्यवाद। थैंक्स फॉर वाचिंग। जीटेक टेक्निकल चैनल में हम आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो और भी आगे भविष्य में लाते रहेंगे। और दोस्तों हमारे शॉर्ट चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। फूड रिलेटेड भी हम लोग कुछ लाते हैं, जैसे कि कुछ लोगों को खाने में भी कोई दिक्कत ना हो, लेकिन ये कि टेक्निकल चैनल भी है तो हम टेक्निकल के वीडियो ज़रूर लाएंगे, अच्छे से अच्छे लाएंगे। थैंक्स फॉर वाचिंग।